तक फिरी बिजली पानी यखलम पूजा गौंदा। नमस्कार, स्वागत है आपका केदारखंड एक्सप्रेस न्यूज में। मैं हूं संगीता। 2 दिनों से यहां पर संस्कृति विभाग की तरफ से ऑडिशन चल रहे हैं हिमालयन सांस्कृतिक सेंटर में। तो इसी सिलसिले में हमारी मुलाकात हुई है एक बहुत ही प्रसिद्ध गायिका। मेरा नाम हेमा मेठाणी छे, रुद्रप्रयाग गढ़वाल बेटी बिलोंग कर दूँ, रंदत देहरादूनी में छा। कन लोग आप ऑडिशन हुए अभी बहुत सुंदर छे, मतलब मैं तो जन गाय बोलूँ तो जजेस बताला कि जन भी गाय बोलूँ, पर मैं तो पहले मौका छो या आपन पहले भी कहीं ऑडिशन? पहले भी बहुत जगह ऑडिशन दीनी। मैं महाकौतिक में वगैरह भी मैं दिन से ऑडिशन, बल्कि आकाशवाणी भी लोग गायिका छे। बाकी और तो भजन संध्या वगैरह तो कर दी छो। तो मैं अपने दर्शकों को ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि उत्तराखंड के प्रसिद्ध गायक, युवा चर्चित गायक सौरभ मैठाणी जी की मम्मी हैं ये, उनकी माँ जी हैं ये। तो उनसे एक खास मुलाकात। गाँव में जो खुदेड़ गीत होंगे बण जंगल में गान चाम आ जरा वे गाणो भी मन कनु छो, तो मैं 1-2 लाइन जरा सुन जाऊँ है ना। खुदेड़ गीत जो कि खैरी बिखैरी मन छे, नौनी ऊपर है, जंगल में घास काटना चाहिए छे न, तो मतलब बाजूबंद बोल देनी ये थे। गासे गाड़ी घोलू गास नीचे पाते माजे, ये मेरी माँ जी के डेरा ली जोलू, डांडा मारी मेरे उन्हें घाम ओणू माजी, ये मेरी माँ जी उन्हीं सासू की डेर। कल मांगल बहुत ट्रेंड में चले हुए हैं, तो मांगल भी आप जरूर गाना होला। यरणा पीठों के देव शोभली, यरणा पीठों के देव शोभली, यरणा पीठों पंची नाम देवता, यरणा पीठों जय बद्री केदारा, यरणा पीठों भूमि का भूम्याल, यरणा पीठों पितृ देवता। और मैं ज़रूर ये सुनना चाहूँगी और हमारे दर्शक भी ज़रूर, जो आपने वो 2 लाइनें 2-4 लाइनें जो गाई थी भाई के साथ, तो उसकी भी अगर 2 लाइनें आप सुनाएं। तक फिरी बिजली पानी पूजा गौंदा, तक कुकुर बिराला यक गड़ी बैसू चरौंदा, नी प्लांट वाली मेरा चौक नारंग डाली, मैं धरकू पानी वालू तू बिसलेरी वाली, नी होंदू इन मिलन करना छुई इन अनाड़ी, तू देशवाली मैडम छे मैं छोरा ठेठ पाड़ी, मैं पहाड़ों को रेबासी चौटक च मेरू मयालू, खाण पेणू छोरी ठेठी हो मीठी बोली बचाणू, मैं पहाड़ों को रेबासी तू दिल्ली रोने वाली, मैं धरकू पानी वालू तू बिसलेरी वाली, मैं धरकू पानी वालू तू बिसलेरी वाली। धन्यवाद। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो कहीं ना कहीं उत्तराखंड की हमारी जो ये लोक संस्कृति है, लोक भाषा है, बोली है, तो ऐसे जब होती हमको गर्व होता है कि आजकल के नौजवान और कहीं ना कहीं नौजवानों को वो इंस्पिरेशन अपनी माँ से मिलती है, अपने घर से, अपने परिवार से मिलती है। तो बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद मैम, धन्यवाद।